गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ यू। गुड मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग बेटा। फ्रॉम डे आफ्टर टुमारो यू ऑल हैव योर एग्जाम्स। यस सर। वेरी नाइस। एंड When do you have your maths exam? On which date? On which date do you have your maths exam, bachon? Sir, wait, we are checking. Sir, our maths exam. Sir, our maths exam is on 26. Yes, sir. On 26. That means it is your third last, second last or third last? Sir, third last. Sir, third last. And third when are last. Your exams ending? Your exams are ending on? 30 October. 30th. After 26, you have your exam on 28th. 26 yes, over 28th. Sir. Which exam on 28th? Hindi. Okay. Can you tell me the dates on which dates you have your exam? Sir, first 18, 2nd, 21, 3rd, 23, 24, 25, 26, 30. Okay, I'm repeating. 18th, 21st. Yes. No, sir. Sir, then 23. Sir, 21st, then 23. Sir, 20, on 20. On 20, which exam is there? No, sir, it is sir, on 21, computer. Okay, you have computer exam on 21st. There is no exam on 20th. No, sir. No. Sir, please wait. Okay. Sir, I am maths. Telling from the textbook. Sir, maths our first exam. Exam is 18, okay, sir, 21, 23, 26, 28, 30. Okay. Maths. Sir, there is 2 days holidays in maths exam. Yes, sir. 24th and 25th holiday. Sir, in 2 days holiday, we will very easily cover more. Yes, sir. Sir, there are very much chapters, but we can complete. Very good. Sir, I can complete in 1 day only. That means you all are very happy with your date sheet. So, 26th, na? Sir, but not maths? Sir, English that's yes, sir. English that's sir, only 1 day holiday, sir. How we will do English? I don't think there is much syllabus in English. Yes, no, sir. Good morning. Only read the chapter and we will learn all the chapters. Sir, sir today we have to do three subjects, sir. English grammar, English literature and English literature. Okay. Sir, today we have to discuss the answer of the previous work that we have done. Okay. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay, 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 okay. Sir, I have not completed the worksheet. Sir, the class was ended. Okay, no problem. Beta, I don't have the questions with me. Do you have any doubt in that worksheet, anyone? No, sir. They're very easy. Okay, I can find out the questions, don't worry. But do you have any doubt, first of all?
किसी को कोई डाउट नहीं है बेटा, इफ देयर इज एनी डाउट यू कैन आस्क, वेरी जनरल वेरी कॉमन क्वेश्चंस वर देयर. ओके, डू यू हैव एनी डाउट फ्रॉम एनीवेयर इन मैथ्स, किसी भी टॉपिक में कोई भी डाउट हो, एलसीएम, एचसीएफ, फलाना धमाका, एवरेज, जो भी हो डाउट वगैरह, प्राइम नंबर को प्राइम नंबर्स, प्राइम नंबर्स को कैसे फाइंड करते हैं, हाउ डू यू फाइंड प्राइम फैक्टराइजेशन कैसे करते हैं. यस बेटा बताइए, सोचिए. यस सर, इन एग्जाम एलसीएम एंड एचसीएफ वी हैव टू फाइंड ओनली विद प्राइम नंबर्स, ओनली एंड ओनली बाय यूजिंग प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड एक्सक्लूसिवली. ठीक है, प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से ही करना है बेटा. ठीक है, यस. Exclusively using prime factorization method. ठीक है बेटा, और बताइए क्या डाउट है. समर बेटा, there is any doubt? No sir. कोई डाउट नहीं बेटा, कुछ तो डाउट होना चाहिए, पूछो कुछ तो, सोचो. सर आपको बोलना है क्या? मुझे क्या करना है, बोलना है मतलब? Yes sir. मतलब सर हमारे पास कोई डाउट ही नहीं है ताकि हम आपको सुना सकें. लेकिन मुझे अच्छा लगेगा अगर आपके पास कोई डाउट होगा, मुझे अच्छा नहीं लग रहा आप लोगों के पास डाउट नहीं है. सर बिकॉज आपको सर बोलते रहना है इसलिए नहीं. एक्चुअली मैं बताता हूँ, लेट मी टेल यू दैट योर एग्जाम इज कमिंग. सो मैं ये नहीं चाहता हूँ कोई भी बच्चा किसी भी कोई भी डाउट हो फिर बाद में उसे अचानक से याद आए, अरे यार ये डाउट था एंड टुडे इज द लास्ट क्लास, अरे ये डाउट था मुझे सर से पूछना चाहिए था बट मैंने पूछना भूल गया. अब एक काम करता हूँ, मैं सर को व्हाट्सएप पे पूछता हूँ, लेकिन सर ने कभी, मान लीजिए सर बिजी हुए, सर ने व्हाट्सएप पे मैसेज नहीं देखा तो बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी. वरिन गोयल तो अचानक से पता नहीं नई बातें शुरू कर देता. व्हाट आर वी डूइंग, व्हाट आर वी डूइंग बेटा. वरिन परेशान मत हुआ करो, थोड़ा पेशेंस रख के सुना करो कि क्या बात हुआ चल रही है. आपको अपने आप समझ में आ जाएगा कि व्हाट. अभी क्या बताया था सर? कुछ नहीं बताया. क्या बता रहे? मैंने कुछ नहीं बताया, मैं बस ये बता रहा हूँ कि मैं पूछ रहा हूँ व्हाट आर योर डाउट्स. ओके Okay. And, तो मैं ये नहीं चाहता हूँ कि बच्चे का कोई डाउट रह जाए फिर उसके मार्क्स वास्ते. अच्छा, दो तरीके के बच्चे होते हैं जिनको डाउट रहते हैं, टू टाइप्स ऑफ चिल्ड्रन आ गया. एक तो जिनको कुछ नहीं आता है, कुछ पढ़ा ही नहीं है, और एक जिन्होंने सब कुछ पढ़ लिया है, सब कुछ आता है, उनको डाउट नहीं होता. तो कौन सी वाली, ऑप्शन ए ऑप्शन बी? कौन सा ऑप्शन है आपका? ऑप्शन ए है, ऑप्शन बी है. सब पढ़ लिया है, बहुत अच्छे से आती है मैथ्स. ऑप्शन कुशाग्र कह रहा, ऑप्शन ए, मैंने कुछ नहीं पढ़ा है कुशाग्र. सर ऑप्शन सर ए सर यू सर ऑप्शन बी सर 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 यू सर यू सेड दैट ऑप्शन ए मींस सर दो तरीके जो बच्चे होते हैं, पहले सर ऑप्शन ए की सब पता है. नहीं नहीं, ऑप्शन ए मैंने बोला था कि कुछ नहीं आता. ऑप्शन बी मतलब सब कुछ आता है. फिर मैं भी एक ऑप्शन चूज कर लेता हूँ. मैं एक ऑप्शन नहीं, मैं ऑप्शन ये चूज करता हूँ कि आई एम नाउ गिविंग यू बिकॉज यू ऑल आर नॉट आस्किंग एनी डाउट, सो व्हाट आई विल डू, आई विल गिव यू अ ऑप्शन. ठीक है सर, आई वांट टू वन आस्क वन थिंग सर, मुझे ये पूछना था कि सर जो एचसीएफ के क्वेश्चंस होते हैं उसमें हम कॉमन वाले लेते हैं, और सर एलसीएम में हम सारे लेते हैं या जैसे कि किसी के भी वो प्राइम फैक्टराइजेशन में सर ये मैं बता सकता हूं, ज्यादा बार दो सर दो फाइव सबसे ज्यादा बार
आया तो दो बार आया है yes, तो हमें, yes, हम तो उसे सिर्फ दो बार ही लिखेंगे देखो बेटा देखो लेट मी गिव यू एन एग्जांपल डोंट वरी सपोज 50 के फैक्टर्स होते हैं बेटा 2 × 5 × 5 ठीक है दीज आर द फैक्टर्स ऑफ 50 मुझे इन दोनों का एलसीएम निकालना है मान लो तो व्हाट आई विल सी दैट अगर कोई भी नंबर आ रहा है मिनिमम प्राइम सबसे छोटा प्राइम नंबर कौन सा दिख रहा है आपको फैक्टर्स में 2 दिख रहा है तो 2 जो है वो 72 में 3 टाइम्स है 50 में 1 टाइम है ओनली 1 टाइम तो हम क्या लिखेंगे हम 4 टाइम नहीं लिखेंगे 3+1 नहीं करेंगे हम उसको मैक्सिमम जितनी बार एक ही नंबर में एक ही नंबर के प्राइम फैक्टर्स में आएगा उतनी बार लिखेंगे दैट मीन्स 3 टाइम्स कितनी बार लिखेंगे 2 को 3 टाइम्स समझ गए एंड 3 देखिए अब 3 5 50 में तो है ही नहीं 3 इज नॉट देयर इन 50 3 इज देयर इन द फैक्टर्स ऑफ 72 कितनी बार है 2 टाइम्स तो 3 को भी लिखेंगे छोड़ेंगे नहीं 3 को उसको भी पकड़ लेंगे लिख दिया 5 देखो 5 देखो 72 में नहीं है 50 में है 2 टाइम्स उसको भी पकड़ लेंगे उसको भी नहीं छोड़ेंगे फिर 5 * 5 तो बस ऐसे करना है ठीक है एलसीएम जो भी आएगा व्हाटएवर मैं ऐसे ही बता देता हूं देखो 9 × 2 = 18 180 आ गया एलसीएम नहीं 1800 आ गया एलसीएम 180 देखो ठीक है इजी था इतनी जल्दी मल्टीप्लाई कर लिया मैंने पता कैसे करा कैसे इसके पीछे एक राज की बात है बता दूं क्या सर बता दूं सर बता दीजिए एक्सक्यूज मी सर यस बेटा क्या राज की बात है सर आफ्टर दिस कैन यू शो एचसीएफ मैम सर हाउ टू फाइंड अस यस यस बेटा एचसीएफ भी बता दूंगा मैं एचसीएफ भी बता दूंगा प्राइम फैक्टर्स करना आते हैं आपको अगर आपको प्राइम फैक्टर्स करना आते हैं तो एचसीएफ एलसीएम तो आपको रात में सोते सोते आधी आधी नींद में भी निकाल सकते हो यस सर अरे कुशाग्र ये क्या कर रहे हो बार बार सर पता नहीं क्या देखो बेटा बताऊं मैं इसका क्या राज है ये व्हाट इज द सीक्रेट बिहाइंड इट हाउ टू हाउ आई कैन मल्टीप्लाई सो इजीली सो क्विकली सो फास्ट कैसे देखो मैंने देखा 8 × 2 = 5 को पकड़ लिया 8 × 2 = 5 को पकड़ लिया कितना हो गया 10 2 × 5 = 10 10 होते हैं और 8 × 2 और 1 = 5 को और पकड़ लिया 10 और 10 कितने हो गए 100 हो गए 10 × 10 = 100 होते हैं 10 मल्टीप्लाई कर रहे हैं ना हम 100 तो ये 100 को साइड में रख दिया अभी 100 बना के साइड में दिमाग में साइड में रख दिया मैंने 100 को बना के अब ये 2 × 3 × 3 कितने हो गए 18 18 × 100 कितने हो गए 180 देखो देखो कितनी आसानी से कर लिया देखा सर, तो मैं 2 के आगे बस 0 लगा देना सर ये मेरी हां यस तो 2 × 5 मैं देख लेता हूं ढूंढ लेता हूं कहां पर है जैसे 2 × 5 दिखता मैं 10 बना लेता हूं एक और 2 × 5 देखिए 100 बना लिया एक और 2 × 5 दिख जाता तो 1000 हो जाता ठीक है ये अच्छा तरीका है शॉर्टकट ये तरीका हर जगह सही रहता है या कभी गलत हो जाता है ये जहाँ पर भी आपको 2 और 5 दिखेगा वहाँ पे बिल्कुल दौड़ेगा ये तरीका कभी फेल नहीं होगा यस सर मेरे पास एक आपसे भी अच्छी ट्रिक है बताइए सर सर मेरे पास ये ट्रिक है जैसे कि हमें बड़े नंबर जब जैसे सिंपलीफिकेशन में प्लस करने होते हैं तो जैसे आप सर 65 सर बहुत सारे बता दो 65 + 54 + 49 sir, we can do orally very easily. Sir, we will leave 5 and do it 0. Sir, 60, 50 and 40 and 30. We will plus then, sir, 5, 5, 5. Sir, then 4 or 6. Sir, then. You are absolutely right.
Absolutely sir, right. Sir, by addition we can do it more faster. आप करते हैं बार बार, आप अपने आप उसमें मास्टर हो जाते हैं. Sir, today I am disconnecting in this class. So, sir, if by mistakely I left, so sir, please let me in. No problem, beta. No problem. Don't worry. घर की बात है. देखो. Okay. Who was asking HCF? मैं HCF बताने वाला हूँ. कौन बच्चा HCF पूछ रहा था? Sir, Abhimanyu. Are you there? बताओ बेटा. देखिए HCF, सपोज हमें दो, आई विल गिव यू वन मोर एग्जांपल. ठीक है, HCF का ये वाला देख. वी आर जस्ट क्लियरिंग द डाउट्स ऑफ स्टूडेंट्स. आई वाज आस्किंग द स्टूडेंट्स इफ देयर इज एनी डाउट इन एनीथिंग फ्रॉम योर सिलेबस. सो द स्टूडेंट्स आर आस्किंग मी द डाउट्स. सो आई एम टेलिंग यू द HCF. HCF कैसे निकालते हैं, बहुत सारे बच्चे हैं आज, क्या बात है. Very nice. इतने सारे बच्चे कहाँ से आ गए? Sir, only 18 are there. In class total there are 31 students. But I thought that many students will be taking leave today because day after tomorrow you have exam, so they must be preparing for the exam. I thought this, but it's good that you all are attending the class. No, sir. Sir, the highest. Students who attend the classes are, sir, like 20 to 21. I have seen 23, 24 students also. Sir, but only, sir, the highest because of students joining the class is 22 or 21. Yes, yes. Sometimes I have seen even 24 students attending the class from your section. In which subject class do the students attend? Most of the students attend the class. Matlab highest strength is there. In which subject? Sir, you are only in first period. If they will not attend first period, then they will mark their extent. Sir, yesterday CSK has won the IPL final. अरे वाह. तो बेटा सर, आई वाज ऑन कोलकाता साइड सर, वेरी बैड. सर आई एम ऑलवेज ऑन धोनी साइड, सीएसके साइड. वेरी गुड. चलो बेटा, बहुत अच्छी बात है. सो HCF निकालते हैं बेटा. सो HCF हियर वी आर फाइंडिंग द HCF ऑफ 72 एंड 50. फैक्टर्स आई हैव ऑलरेडी रिटन, प्राइम फैक्टर्स. तो वी विल फाइंड आउट द कॉमन फैक्टर्स. HCF जब भी हम निकालते हैं, वी ओनली फाइंड आउट द कॉमन प्राइम फैक्टर्स. देखो 2, देखिए 2 पे सर्कल कर देते हैं बिकॉज इट इज कॉमन. देखो एनीथिंग एल्स कॉमन, एक 2 कॉमन मिल गया. एनीथिंग एल्स, नथिंग इज कॉमन. सो 2 इज ओनली 2.
only two is the HCF. इतना छोटा HCF आया है देखिए ठीक है. Let's take one more example. एक और example ले लेते हैं. Let me take the numbers. मैं अपने पास ही numbers ले लेता हूँ. Suppose 72. Sir 72 and 72 को देखना बेटा ध्यान से देखना. 72 के फैक्टर्स होते हैं 2 × 2 × 2 × 3 × 3. यस बेटा यस सर. एन एग्जांपल दीज बिग नंबर्स कैन कम लाइक 1000. नहीं नहीं बेटा इतने बड़े नंबर नहीं आएंगे. डोंट वरी मैं आपका दुश्मन नहीं हूँ. डोंट वरी बेटा आई एम योर फ्रेंड आई एम योर टीचर. नो सर. सर सर एग्जाम में तो कुछ भी आ सकता है इसलिए पूछ रहा था. सर आप कभी कभी दुश्मन बनिया करें. सर सर वरुण पहले से ही फ्यूचर प्लान के फ्यूचर प्लान पे रहता है. सर डू वी हैव टू डू दिस क्वेश्चन. सर एलन मस्क की तरह. ओके बेटा नाउ फैक्टर्स ऑफ 54. बहुत अच्छी अच्छी बातें करते हैं आप लोग. 54 के फैक्टर्स देखो बेटा 2 × 3 × 3 × 3 ये फैक्टर्स हो गए 54 के. नाउ वी विल फाइंड द एचसीएफ. एचसीएफ फाइंड करने के लिए वी फाइंड आउट द कॉमन फैक्टर्स. कॉमन प्राइम फैक्टर्स कौन कौन से हैं देखिए. 2 × 2 × 2 × 2 × 2 × 2 only one pair of 2 and there are 2 pairs of 3 जो कि common आपको दिख रहा है. So the HCF will be 18. So the HCF will be 18. बहुत चालाक हो गए हैं बच्चे. Very nice. 2 × 3 × 3 is 18. This is the HCF. ठीक है बेटा. Clear your doubt is clear. Yes sir. Can you please please again LCM? हैं समर कहाँ गए थे बेटा. ठीक है मैं डोंट वरी मैं इसी में एलसीएम आपको बताता हूँ. डोंट वरी आई एम देयर टू हेल्प यू. मैं आपको एलसीएम भी बताता हूँ. डोंट वरी आई एम योर फ्रेंड. डोंट वरी सर. सर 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 यू हैव टू क्लासेस. Yes, I have one more period today, last one. Yes. So this sir, period, what you will do, sir? In that period. In that period, I will give you a worksheet. Okay. So we are finding the LCM now. Beta, dekhna LCM. How to find the LCM? So when we are finding LCM, we write down the prime factors, all the most number of times that we see a particular prime factor in one number. Okay. Sir, for example, we are seeing 2 here. 2 हमें दिख रहा है. Doesn't matter कि दोनों में है या नहीं है. इससे कोई फर्क नहीं पड़ता. दोनों में होना जरूरी नहीं है. अगर 2 है तो हम 2 को लिखेंगे. एक जगह भी अगर हमको दिख गया तो लिखेंगे. अब देखिए 2 कितनी बार है. काउंट भी करना है. 3 टाइम्स ओनली 1 टाइम. तो 3 + 1 = 4 नहीं करना है इसको. 3 टाइम्स मैक्सिमम 72 में आ रहा है तो 3 बार लिखना है 2 को. देख लो बेटा इरम एंड समर ध्यान से देख लीजिए. 2 × 2 × 2 देखो 2 मैक्सिमम 3 टाइम्स आपको 72 में दिख रहा है. 54 में एक ही बार है लेकिन हम 3 बार 3 टाइम्स लिखेंगे क्योंकि ज्यादा बार जिसमें आए होती वाले. आप 3 को देखेंगे. 3 यहाँ पर देखिए 2 टाइम्स 72 में 2 टाइम्स है एंड यहाँ पर 3 टाइम्स है. 3 तीन बार आ गया है ना. तो यहाँ पे लिखेंगे 3 टाइम्स लिखेंगे. 3 × 3 × 3 आंसर इज 216. क्लियर है. 216 इज द आंसर. कर दिया मैंने मल्टीप्लाई करके आंसर लिख दिया. ठीक है फाइन एवरीवन. Your network is not good. Your network is not good, Varin. Sir, no, I'm not.
Any other doubt, beta? Any other doubt? Any other doubt? Yes, बताओ बेटा. Sir, in the rounding numbers, there is a question. Solve and round off the answer to one decimal place. Sir, can you tell me one question? Sir, but this chapter is not coming round. Beta, rounding numbers is not coming in your half yearly exams. Don't do it. But sir, in the syllabus, it was written. But it is not written in the syllabus. Sir, it is not coming. Sir, mera pura. Sir, it is not coming. Sir, ek din pura rounding numbers mein nikala. Sir, it is not written in your syllabus. Humne class mein bhi discuss kiya tha that it. Sir, ye aayi nahi raha hai. Rounding numbers. मैं भी वही कह रहा हूँ बेटा. हमने क्लास में भी डिस्कस किया था कि राउंडिंग नंबर्स इज नॉट कमिंग इन हाफ ईयरलीस एंड आपके सिलेबस में भी मेंशन नहीं है. सिलेबस देखिए आप, उसमें राउंडिंग नंबर्स नहीं लिखा है. मैंने आपको सिर्फ प्रैक्टिस के लिए कराया था क्लास. यस सर, यू हैव ऑल्सो डिस्कस्ड इन क्लास मेनी टाइम्स एंड ऑल्सो इट इज ऑल्सो नॉट रिटन इन सिलेबस राउंडिंग नंबर्स विल कम. यस करेक्ट. Rounding numbers is not coming in half yearly. Is not coming in half yearly. Not coming. Okay. Sir, are we going to do any written work? Beta, I am waiting for you all to ask me your clear doubts from maths anywhere. Any question, any particular topic, jo bhi hai, poochiye. Yes, beta. Noel sir. Sir, there was a doubt in the rounding number. बेटा राउंडिंग नंबर्स में से पूछ रहे हो नोएल? सर, आई एम थिंकिंग दैट आई हैव अ डाउट इन एवरेज चैप्टर. यस इराम, व्हिच क्वेश्चन? मैम, सर माय डाउट इज दैट हाउ वी कैन फाइंड द एवरेज ऑफ सर पॉइंट No problem, no problem. I will tell you. Don't worry. No problem. I will tell you. Sir, it is very easy. Sir. ठीक है बेटा, ठीक है, मैं बताता हूँ. Just wait. देखो, आई एम गिविंग यू अ क्वेश्चन वेयर द आंसर विल बी इन डेसिमल. ठीक है बेटा, एंड आई विल टेल यू हाउ टू फाइंड द एलसीएम, सॉरी हाउ टू फाइंड एवरेज इन सच टाइप ऑफ क्वेश्चंस. डेसिमल में आंसर आएगा आपका. ठीक है, डोंट वरी, इट इज वेरी इजी. देखो, सो लेट्स टेक फोर नंबर्स. फाइंड द एवरेज ऑफ ट्वेंटी फोर कॉमा थर्टी वन कॉमा थर्टी टू कॉमा थर्टी सिक्स. सपोज दीज आर फोर नंबर्स, वी हैव टू फाइंड द एवरेज ऑफ दीज नंबर्स. ठीक है, सो एवरेज फर्स्ट यू विल राइट द फॉर्मूला. ऑलवेज राइट द फॉर्मूला वेन एवर यू डू अ क्वेश्चन ऑफ एवरेज. फर्स्ट राइट द फॉर्मूला, आई हैव टोल्ड यू मेनी टाइम्स. आप लोग लिखेंगे, आई एम नॉट राइटिंग द फॉर्मूला हियर, आई एम डायरेक्टली डूइंग द क्वेश्चन. सो सम ऑफ ऑब्जर्वेशन, 24 plus 31 plus 32 plus 36 divided by number of observations. How many numbers are there? नहीं बेटा, मैं प्रैक्टिस करा रहा हूँ बस. मैं आपको डाउट क्लियर कर रहा हूँ. डोंट डू दिस. सर प्लीज, हाउ मेनी नंबर्स आर देयर? 1 2 3 एंड 4. फोर नंबर्स आर देयर.
वाह बेटा वाह, वरिन गोयल, वेरी नाइस सर, वेरी नाइस। कॉपी में नहीं लिखा है तुमने, नोट नहीं करा है तुमने? सर आई हैव रिटन सर। हाँ लेकिन कॉपी खोलनी पड़ेगी, दिक्कत हो जाएगी, है ना, लिखना पड़ेगा। सम ऑफ ऑल ऑब्जर्वेशंस सर, मुझे फॉर्मूला तो ऐसे याद हो गया मानो कितना इजी हो। वेरी नाइस। अपॉन नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन तो वो सर इजी तो है सर, इजी नहीं तो सर डिफिकल्ट होगी। सम ऑफ ऑब्जर्वेशन अपॉन नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस, ठीक है सर। मुझे एवरेज इज इक्वल टू 24 प्लस 31 प्लस 32 प्लस 36, 36 24 होगा 60, 60 60 होगा 120, 123 आ गया सम, 123 अपॉन 4, ठीक है 123 अपॉन 4। अब यहां पर तो 123 इज नॉट डिविजिबल बाय 4, बट वी कैन स्टिल फाइंड आउट द एवरेज इन डेसिमल। कैसे निकालेंगे, लेट मी शो यू। यू विल डिवाइड 123 बाय 4, 123 divided by 4, 4 into 4 is, sorry, 4 into 3 is 12, minus kara 0 bacha, 3 copy kar diya, 3 copy karte hi, humko pata chala, that ye to 3 digit jo humne copy kara, this is smaller than 4, तो बिकॉज ये 4 से छोटा है हमने 0 लगा दिया। जैसे ही हम कॉपी करते हैं डिजिट को, अगर हमें पता चलता है दैट इट इज स्मॉलर देन डिवाइडर, तो हम 0 लगा देते हैं कोशेंट में, ठीक है बेटा। अब इसके बाद क्या करना है, नाउ रिमाइंडर इज नॉट कमिंग 0, रिमाइंडर इज नॉट 0, तो आप क्या करेंगे, हाउ टू डू दिस फर्दर, एक डेसिमल लगाएंगे यहाँ पर, पॉइंट कोशेंट में डेसिमल लगाएंगे। डेसिमल लगाते ही आपको एक 0 फ्री मिलना शुरू हो जाता है, 0 फ्री मिलेगा, फ्री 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 टोटली फ्री, 0 फ्री मिल गया। 30 कितना नंबर गया, अब यहाँ पर नंबर 30। अब क्या करेंगे, 4 इंटू 7 कितना होता है, 28, 4 इंटू 7 28, ठीक है, 4 इंटू 7 28 हो गया, 30 माइनस 28 इज 2, अगेन द रिमाइंडर इज नॉट 0। अब हम डेसिमल पहले ही लगा चुके हैं बेटा, एक डेसिमल लगा चुके हैं ना पहले, दोबारा नहीं लगाना है डेसिमल। डेसिमल लगाने के बाद हर स्टेप में एक एक जीरो आपको फ्री मिलता है, फ्री मिल गया देखो, एक जीरो फ्री, टोटली फ्री, हर स्टेप में एक जीरो फ्री, मजा आ गया, कितना अच्छा ऑफर है। सो 20, नाउ 4 इंटू 5 इज 20, 20 माइनस 20 जीरो, आंसर आ गया, द आंसर इज 30.75। बताइए इरम, क्लियर Yes, sir. Sir, I have got it disconnected, so please explain again the reason portion. Okay, beta, I will tell again. Wait. Sir, your screen is stopped. Wait, beta, wait, अभी बताता हूँ मैं। I am sending the link for my next class. Just wait. सर
Yes, Bitar, yes, I have sent the link. Let's continue. Sir, can you please give us the worksheet? Yes, Bitar, I will give the worksheet in the next class. Only 1 minute is left in this period, okay? So I will give you the worksheet in the next period. Main beta, who was having doubt? Samridh. Samridh, am I right? Yes, Samridh, you were asking me the division again. देखो मैं दोबारा करके दिखाता हूँ आपको, दोबारा करके दिखाता हूँ, डोंट वरी समर, सॉरी समृद्ध। फोर से डिवाइड करना है, वी हैव टू डिवाइड 123 बाय 4। सो पहले यहाँ पे 3 लगाया, 4 इंटू 3 12, माइनस करके 0, 3 कॉपी कर लिया, नीचे आ गया 3, ठीक है, ऊपर से नीचे आ गया। अब 3 कॉपी करा, हमने देखा दैट स्टिल दिस इज स्मॉलर देन द डिवाइजर। तो जब भी एक नंबर डिजिट कॉपी करते हैं वो 4 से डिवाइजर से छोटा होता है, तो हम यहाँ पे 0 लगाते हैं, पता है आपको, लगा दिया 0। यस सर, आप देखिए द रिमाइंडर इज नॉट कमिंग 0। बेटा वेट करो 1 मिनट, रिमाइंडर इज नॉट कमिंग 0। अब आप क्या करेंगे, रिमाइंडर अगर 0 नहीं है तो यू विल पुट अ डेसिमल इन द कोशेंट, डेसिमल लगा के आपको 0 फ्री मिलता है। हर स्टेप में एक 0 फ्री मिलेगा आपसे, डेसिमल जैसे लगाएंगे उससे क्या होगा, हर स्टेप में एक डेसिमल फ्री मिलना, सॉरी 0 फ्री मिलना शुरू हो जाएगा। 30 हो गया, 7 लगा दिया, 28 आ गया, माइनस कर लिया 2 आ गया, फिर से एक 0 फ्री। हम क्या कर चुके हैं, डेसिमल तो पहले लगा चुके हैं ना, बार बार थोड़ी लगाएंगे डेसिमल, तो 0 फ्री मिलता रहेगा। 0 मिल गया, यहाँ पे 5 लगाया, 20 लिख दिया, 0, अब आ गया 0, so 30.75 इसकी आंसर, ठीक है, got it, समृद्ध, सर, yes sir, got it, सर, मुझे ये पूछना है सर, जैसे कि